You want to eat? Tikka? Yan, what do you want to eat? Chicken tikka. Wow. Okay, I made. हम बना रहे हैं चिकन टिक्का। उसके लिए हमें चिकन लेकर उसमें दही डालकर अदरक और लहसुन का पेस्ट लेकर फिर उसमें शामिल किया टिक्का मसाला और अब इसे मैरिनेट करके रख दिया है। इसके बाद हम इसे करेंगे फ्राई।